हमारा मेरी वीडियो बनाए, इस वीडियो को लाइक कर दिए, हमारा मेरे चैनल पर चलिए वीडियो से मैं दोनों खाता हूँ। तो दोस्तों आज का टॉपिक हमारा है प्रोटीन के हवाले। तो आज मैं बात करेंगे, कुछ लोग कमेंट में पूछ रहे थे यार तुम्हारे परिंदे हमारे परिंदे ब्रीड नहीं कर रहे, ये मसला आ रहा है, ये मसला आ रहा है, हम फिंच को क्या खिलाएं, हम कैल्शियम सॉफ्ट फूड क्या दें, हम ये क्या दें, हम वो क्या दें, हम फलाना क्या दें। तो भाई यार प्रॉपर मैंने सेटिंग करके आप लोगों को दिखाना है। कैल्शियम का जो आप लोगों का ये होता है ना, तो आप लोगों का समुद्री झाग, ये कहलाता है कैल्शियम स्पॉट। ये इसकी पीछे वाली एक ये होल्डिंग वाली जगह होती है, ये वाली, इसको आपको ये देखा, ये कॉकटेल का मैं निकाल के थे। अब इसमें क्या होता है, समुद्री झाग से बना हुआ होता है। ये देखें कॉकटेल ने लकीरें मारी हुई है। तो अब मैं बताऊंगा कि सॉफ्ट फूड में ज़्यादातर जो लव बर्ड की जो ब्रीडिंग आ रही होती है ना, वो है ये लूसन। लूसन में ख़ास बात ये, लूसन आप ताज़ा लें, लूसन ख़ास तौर पे लूसन इनको दे दिया। लूसन हमारे पास ये वाला होना चाहिए, ताज़ा, बासी नहीं हो। तब मैं अभी लाया हूँ, मतलब मैंने अपने कज़न से मंगवा लिया। वो अपनी बकरियों के लिए जा रहा था लेना, तो मैंने उससे 15 रुपये 20 रुपये जाकर 4 गड्डियाँ मंगवा ली, 1 की घासी और 3 इसकी, 2 सही है। तो अब पहले हम इसकी बात कर लेते हैं। यार ये लोग पूछते हैं ना, तुम परिंदे ब्रीड नहीं कर रहे, परिंदे के अंदर कैल्शियम, अंडा परिंदे के अंदर ब्लड लाइन्स, इनके बच्चे जल्दी ग्रोथ पकड़ते हैं इसलिए, और ब्लड लाइन्स अच्छी हो जाती हैं, अंडा महफूज करते हैं ये लोग, महफूज हो जाता है इनका अंडा, सख्त हो जाता है अंडा, अंडे में कैल्शियम जल्दी बनती है, जो अंडे के अंदर जो अपनी प्रोटीन होती है। क्या है भाई सही। अब जैसे तीतर है, तीतर को प्रोटीन के लिए, कैल्शियम के लिए चाहिए कीड़ा। तीतर को क्या चाहिए, कीड़ा। तीतर खाते कीड़ा। जैसे ये हो गया, छोटा है ये जो लड़ा बड़ा है, ये तो माशाल्लाह ना बड़ा तीतर है बोलने वाला। अगर मैं बागड़ी वाले से गया उसने एक मर गया था, ये यहाँ थोड़ा लड़ गया इससे एक दिन, इसलिए इसकी आपको ज़्यादातर लोगों ने कमेंट करा कि यार हम ट्रेन को आम रेट जैसे, आपके पास बजट नहीं है, आप नहीं कर सकते ज़्यादा। मैं भी नहीं कर रहा, मेरे पास भी इतना पैसा नहीं है, पहले करता था। क्या अगर तुम लोग नहीं खिला सकते ये लोग जाना, तो अब 2 फ़र्क है। तो अब मैं दिखाता हूँ कि फ़र्क क्या है। अब कुछ लोग होते हैं पागल होते हैं साले, अगर अफोर्ड कर वो तुम फिंच को खिलाए जा रहे हो, मंड रहे हो, मोटी कंगनी खिलाए जा रहे हो, नेक जनाठो सारे भाई। फिंच को कैल्शियम के लिए सिर्फ 2 चीज़ें हैं, एक तो पालक का साग बासी था काट के कैल्शियम से एग या केकड़ा खिलाना पड़ता है, या झींगा। और फिंच के जो असल आम अगर अफोर्ड नहीं कर रहे, ये बारीक कंगनी खिलाता है, ये है बारीक कंगनी। और अगर बजरी का नहीं अफोर्ड कर रहा, बजरी को कुछ होता है बारीक कंगनी, बजरी के लिए बारीक कंगनी अफोर्डेबल नहीं होती है, बजरी बारीक कंगनी नहीं खाता। ये शाइनिंग जो मारी है ना, ये कंगनी ज़मीन आसमान का फर्क, कितनी बारीक है और से देखिए कितनी बारीक, और ये कितनी बारीक है, दोनों में ज़मीन आसमान। ये शाइनिंग मार रही है, ये शाइनिंग नहीं है, ये आम वाइट है, सही है। तो आप वापस इन सबको इनकी जगहों पे दे देते हैं, सही है। वीडियो शूटिंग के लिए मैंने ये सेटअप करा था एक उस पर, सही है। डबल कुर्सी का यही मसला होता है। और इसमें लाल कंगनी का दाना ये होता है, ये वाला, ये लाल कंगनी का दाना, ये वाला। सही है भाई। तो आज का टॉपिक ये था। अब हम इनको दाना डाल देते हैं, जितना बचा कुचा है ये तीतरों को डाल देते हैं।
वीडियो शूट के लिए निकाला था दाना, ताकि दिखा दूँ कि खिलाना क्या है असल में। सही है भाई। अब हम ऐसा करते हैं परिंदों का दाना पानी। तो ये हमारे कॉकटेल का, तो कॉकटेल में वापस लगा देते हैं। सही है भाई। और अब माशाल्लाह देखें इनकी ग्रोथ बहुत अच्छी हुई है। जो नए लाए थे हम, मादा निकलेगी इंशाल्लाह, वो नर निकलेगा, और प्योर कलर इंशाल्लाह उम्मीद है भरेंगे इन लोगों को। इंशाल्लाह उम्मीद तो पूरी है कि ब्रीडिंग कर देंगे। ये वाला पेयर, उस पेयर के ऊपर तो भरोसा नहीं है। ज़रा हटे 2 मिनट। ये हमारा क्रिस्टल होबो का पेयर रखा हुआ, तो ये सब वापस ला। ये भाई, तो अब हर दाने में हम ये प्रोटीन मिक्स कर देते हैं। ताज़ा दाना डाल देते हैं। सही है भाई। तो अब हम ये ऊपर से प्रोटीन डाल देंगे। सारे आ जाएंगे। तो ये अब हमने डाल दिया भाई, और मैं कैल्शियम अब भरेंगे हम, ताकि इनको भी डाल देंगे। तो मैंने तीतों में भी डाल दिया, पंच में डाल देते हैं। बट करेंगे। इसमें भी हम कैल्शियम हमें डाल दे सकते हैं। ये देखो, इस तरह से डाल लो, ताकि ऊपर से ये पहले ये खा ले, फिर खा ले।
हमने भी डाल दिया। ये अपना कैल्शियम डाल दिया हमने, बाकी का सारा तीसरा को डाल देते। अरे वो भी तो हमारी चाय, उनको अभी मैं भूल जाता हूँ, लग हो जाती है ना। हाँ सारा खा लिया यार। ज़्यादा डाल ये भाई, तो ये हमारा आज का होगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी, ये वीडियो को लाइक कर देगा, मेरे चैनल सीध जवान को सब्सक्राइब। मिलते हैं कल एक नए टॉपिक के साथ, एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।